अरे बच्चों के आने से पहले ये इनाम वाला गेम रेडी कर लेता हूँ। अरे वाह, चिंटू तो इनाम रख रहा है, चुपके से देख लेता हूँ। तो फाइनली ये गेम बनकर रेडी हो चुका है, अब इसे पैक कर देता हूँ। अरे चिंटू, मुझे ये वाला गेम खेलना है। अरे राहुल, लेकिन तुम्हें तो पता है इसके लिए वीडियो को लाइक सब्सक्राइब करना पड़ता है। अरे यार, लाइक सब्सक्राइब तो ये प्यारे लोग ही कर देंगे। तो ठीक है, ये ले चिकन स्टिक खा और शुरू हो जा। अरे वाह, चिकन स्टिक खाकर मजा आ गया। चलो फिर गेम शुरू करते हैं। तो ये खोला मैंने पहला खाना। ये क्या है? अरे वाह, 5 रुपए की नोट। अरे राहुल, पहली बार में 5 रुपए की नोट मिल गई। अरे हाँ चिंटू, अभी तो मेरे 2 बारी बाकी है। तो ये खोला मैंने दूसरा खाना। हाँ, लगता है 500 की नोट निकल गई। 500 की नोट भी निकल गई। अब तो मैं तुझे नहीं खेलने दूंगा जब तक कि बाकी लोग भी वीडियो को लाइक सब्सक्राइब नहीं करेंगे। क्या चिंटू, ये तो चीटिंग है, लेकिन कोई बात नहीं, सभी लोग कर दो।